अगर आप आईसीयू में काम करते हैं तो आपने ये मेडिकल डिवाइस जरूर देखा होगा, दैट इज टी नेबुलाइजर किट। इसको वेंटिलेटर पेशेंट और एनआईवी पेशेंट को नेबुलाइज कराने के लिए यूज किया जाता है। चलो देखते हैं इसको कैसे यूज करते हैं और कैसे इसको सेट करते हैं। सो फर्स्टली ऊपर से ओपन करके इसमें जो भी मेडिसिन के रेसिप्यूल है उसको ऐसे डाल देंगे, यू कैन सी। एंड आफ्टर डैट इसको बंद करके हम इसके जो ट्यूबिंग वाली साइड है, इस साइड को हम नेबुलाइज मशीन के साथ कनेक्ट करेंगे लाइक दिस। नेक्स्ट स्टेप में हम जो नेबुलाइजर टी किट है इसको हम पेशेंट के सर्किट के साथ कनेक्ट करेंगे। इसका बोथ साइड है तो दोनों साइड में हम इसको कनेक्ट करेंगे इस तरह।